जनरली सी का साउंड क प्रोनाउंस होता है, बट कभी कभी हम स साउंड भी प्रोनाउंस करते हैं। जैसे CAT कैट, COW काउ। यहाँ पर सी का साउंड हम क प्रोनाउंस कर रहे हैं। जब भी सी के बाद आपको EIY दिखाई दे तो हम सी का साउंड स प्रोनाउंस करेंगे। जैसे CITY सिटी, CELL सेल, CYLINDER सिलेंडर, RECENT रिसेंट। वैसे ही आप देखिए सर्कल, सर्कल में फर्स्ट सी के बाद आई है तो इसे हम स प्रोनाउंस करेंगे, सेकंड सी के बाद एल है तो इसे हम क प्रोनाउंस करेंगे। वैसे ही सेकंड एग्जांपल साइकिल, फर्स्ट सी के बाद वाई है तो इसे हम स प्रोनाउंस करेंगे, सेकंड सी के बाद एल है तो हम इसको क प्रोनाउंस करेंगे।